नमस्कार दोस्तों, डॉक्टर जय हेल्थ एजुकेशन में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे होम्योपैथी एक विज्ञान है जो दवाओं से संबंधित है, जो शरीर के स्वयं उपचार तंत्र को उत्तेजित करता है। यह उस आदमी का इलाज करता है जिसे बीमारी है और अन्य विज्ञान के विपरीत सिर्फ बीमारी ही नहीं है, यह कुछ दवा दी गई है जो आपको तीव्र एक्यूट सर्दी और खांसी में राहत दिलाने में मदद कर सकती हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम प्रमुख 5 दवाओं के बारे में बात करेंगे जो एक्यूट कोल्ड कफ को सही करने के लिए यूज की जाती हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर आप नए हैं, मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर दबा दें जिससे आगे कोई वीडियो डालूं तो वो आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, शुरू करते हैं, जानते हैं उन दवाओं के नाम और किन सिम्टम्स के होने पर वो यूज कर सकते हैं आप। तो दोस्तों, बने रहिए, वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। दोस्तों, सबसे पहली दवा है आर्सेनिक अल्बम। यह एक ऐसी औषधि है जो कोल्ड ड्रिंक या ठंडा खाना जैसे आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक या फ्रीज से कोई भी खाद्य पदार्थ खाने के बाद अगर आपको सर्दी और सूखी खांसी हो जाती है तो यह दवा बहुत ही उपयोगी है, आपकी मदद करेगी। दोस्तों, ठंडा खाना केवल वही नहीं होता जो फ्रीज में रखा जाता है, बल्कि ऐसे खाद्य पदार्थ भी होते हैं जो स्वभाव से ठंडे होते हैं, जैसे दही, खीरा, केला, यहाँ तक कि सर्दियों में नियमित पानी भी ठंडा हो जाता है। तो ऐसे सिम्टम्स अगर आते हैं आपको ठंडा खाने के बाद तो आप जो है आर्सेनिक अल्बम 30 की 4 बूंद डायरेक्ट टंग पर ले सकते हैं, आपकी ये तकलीफ बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो आगे हम बात करते हैं दूसरी मेडिसिन रस्टॉक्स की। यह वर्षा ऋतु की औषधि है, यानी जब वर्षा होती है तो यह औषधि बहुत ही उपयोगी साबित होती है। यह मेडिसिन आप बारिश में भीग जाते हैं या यदि आप नमी गीले मौसम के संपर्क में आते हैं लेकिन वास्तव में भीगते नहीं हैं, और यदि आपको सर्दी और खांसी हो जाती है तो रस्टॉक्स को आप याद रख सकते हैं। इसके लेने से आपकी ये तकलीफ बिल्कुल दूर हो सकती है। रस्टॉक्स 30 की 4 बूंद डायरेक्ट टंग पर सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं, इससे आपको इस तकलीफ में आराम मिलेगा। नेक्स्ट है एंटीमोनियम टार्ट। यह एक होम्योपैथिक कफ निस्सारक है। यह कंजेस्टिव खांसी की एक्यूट यानी शुरुआत में सबसे अच्छा काम करती है, जहां छाती में बहुत बलगम होता है और यह बाहर नहीं निकल रहा होता है। ऐसे में एंटीमोनियम टार्ट मददगार साबित होती है। आप जो है ऐसे सिम्टम्स होने पर एंटीमोनियम टार्ट की 30 पोटेंसी की 4 बूंद डायरेक्ट टंग पे सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं, इससे आपको इन तकलीफ में आराम मिलेगा। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसकी चौथी मेडिसिन एंटीमोनियम आर्सेनिकम। यह सांस फूलने के साथ सीने में जमाव की दवा है, ऐसे सिम्टम्स में बहुत अच्छा काम कर सकती है। एंटीमोनियम ARS सबसे अच्छा काम करती है अगर व्यक्ति को ठंडा भोजन या पेय या मौसम बदलने के बाद छाती में बहुत सारा बलगम जमा होने के कारण सांस फूलती हो। अगर ये सिम्टम्स मिलते हैं तो एंटीमोनियम की आप जो है 30 पोटेंसी की 4 बूंद सुबह दोपहर शाम डायरेक्ट टंग पर दे सकते हैं, इसके सिम्टम्स में बहुत जल्दी आराम मिलेगा। नेक्स्ट है 5वीं मेडिसिन हेपर सल्फ्यूरिस। यह सर्दी के मौसम की औषधि है। यदि आप सर्दी में शुष्क ठंडी हवा के संपर्क में आते हैं और फिर सर्दी खांसी टॉन्सिल या बुखार पकड़ लेता है तो आप हेपर सल्फ का उपयोग कर सकते हैं। तो सर्दी खांसी बुखार या गले के संक्रमण की इतनी एक्यूट
शुरुआत में आप निश्चित रूप से होम्योपैथी लेने के बारे में सोच सकते हैं, जो बिना किसी दुष्प्रभाव के आपकी मदद करेगी। यह किसी व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाकर स्वास्थ्य को बढ़ावा देगी, जो समग्र रूप से व्यक्ति को सभी प्रकार की बीमारियों से लड़ने में मदद करेगा। दोस्तों, आज का मेरा ये वीडियो आपको यूजफुल लगा है, पसंद आया है तो लाइक करिए, फैमिली फ्रेंड्स को शेयर करिए। और दोस्तों, मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर दबा दें, जिससे आगे कोई वीडियो डालूं तो वो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, अब लेता हूं विदा, मिलते आगे किसी ऐसे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।